हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। गाइज, एक भाई का कमेंट आया था कि भाई हम चौंकाने वाला जो साउंड होता है, ठीक है, उसको हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ, ठीक है। तो उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल पर नए गाइज तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है गाइज। तो आपको करना क्या है गाइज, आपको सबसे पहले यूट्यूब ओपन कर लेना है, वही प्रोसेस रहेगा जो मैंने पहले बताया था, ठीक है। तो इस पर आपको करना क्या है कि साउंड इफेक्ट आपको सर्च कर देना है, ठीक है। इतना आप सर्च करते हो ना तो आपको सबसे फर्स्ट में जो साउंड इफेक्ट आएगा गाइस वो आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। कॉपीराइट फ्री है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है गाइस, आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।